बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, एक नई वीडियो और एक नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। बात करने जा रहे हैं पंजाब में शदीद बारिशों के बायस कम अज़ कम 63 अफराद जो हैं वो हलाक हो चुके हैं। क्या चकवाल में रिकॉर्ड बारिशों की वजह से वाकई क्लाउड बर्स्ट था? इसकी डिटेल में आप तक मालूमात पहुंचाते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और पहली दफ़ा हैं तो जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुँचती रहें। पाकिस्तान के सूबा पंजाब में इस साल मानसून सीज़न की सबसे शदीद बारिश के नतीजे में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कम अज़ कम 63 अफराद हलाक और 290 से ज़्यादा ज़ख्मी हुए हैं। गुज़िश्ता रोज़ शुरू होने वाली बारिशों का ये सिलसिला बुध की रात शिद्दत इख्तियार कर गया और जुमेरात की सुबह तक चकवाल, मंडी, बहाउद्दीन, रावलपिंडी और इस्लामाबाद समेत मुतअद्दिद शहरों में बरकरार रहा। चकवाल में सिर्फ 10 घंटों के दौरान 430 मिलीमीटर तक बारिश रिकॉर्ड की गई, जिसके बायस वहाँ मौसूल होने वाली वीडियोज़ में देखा जा सकता है कि शहर के मुख्तलिफ हिस्सों में पानी खड़ा है। इसी तरह रावलपिंडी में नाला लई में पानी की सतह के हवाले से ज़िला इंतज़ामिया कुछ देर के लिए हंगामी सूरत हाल का सामना करना पड़ा और एक मौके पर तो मसाजिद में एलानात के ज़रिए नाले के तराफ की आबादी को नकल मकानी का भी कह दिया गया था। ताहम इसके बाद बारिश थमने से सूरत हाल बदतरीज बेहतर होने लगी। सोशल मीडिया पर दरियाए सवा में पानी की बहाव की वीडियोस भी शेयर की जाती रही हैं और ऐसे में ये दावा भी किया गया है कि चकवाल में होने वाली शदीद बारिशों की वजह क्लाउड बर्स्ट है। अब इसके ऊपर डिटेल से बात करते हैं तो हमने महकमा मौसमियात से बात करके ये जानने की कोशिश की कि क्या बारिशों का ये सिलसिला गैर मामूली नौयत का था और आइंदा इस हवाले से क्या पेश गोई है। अगर हम इसकी और डिटेल में चलें तो हमें पता चला कि चकवाल में ज़िला इंतज़ामिया के मुताबिक यहाँ 430 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है, जिससे कम से कम 2 अफराद हलाक हुए और एक अभी तक लापता है। चकवाल में मौजूद सहाफ़ी उन्होंने बताया है कि चकवाल के अतराफ़ में मुतअद्दिद देहात हैं वो ज़ेर आब आ चुके हैं और सड़कों के मुतअद्दिद हिस्से बह गए हैं और ज़राई ज़मीन कटाव का शिकार हो गई है, जिसके बाद डिप्टी कमिश्नर चकवाल सारा हयात ने चकवाल में फील्ड एमरजेंसी नाफिज कर दी थी। ज़िला इंतज़ामिया के मुताबिक शदीद बारिश की वजह से मशरक़ी चकवाल के मुतअद्दिद देहात ज़ेर आब आए हैं और बारिश का पानी लोगों के घरों में दाखिल हो गया, जिसकी वजह से कई घरों की दीवारें टूट गईं। सहाफ़ी ने बताया है कि अलबत्ता दरियाए सवा चकवाल के कुछ रकबे से गुजरता है, तमाम चकवाल के इको सिस्टम के सिस्टम में इसके बरसाती नालों का अहम किरदार है। मशरकी चकवाल के 3 बड़े नाले सरोली, कैलियाँ और बनाओ दरियाए जहलम में गिरते हैं, जबकि शमाली और मगरबी चकवाल के चंद अहम नाले गबर, फिर उसके अलावा दुराब, सोज, बंगाए और कहनाला दरियाए सवा में गिरते हैं। इनके मुताबिक मशरकी चकवाल के नालों के किनारों और इनके करीब वाक़ देहात हालिया बारिशों से शदीद मुतासिर हुए हैं। चकवाल के ADC जी बिलाल बिन अब्दुल हफीज़ के मुताबिक अभी तक ज़िला चकवाल में होने वाले हतमी नुकसान का तयन नहीं किया जा सका क्योंकि बारिश ने सर्वे का मौका ही नहीं दिया। बडियाल गांव से ताल्लुक़ रखने वाले प्रोफेसर ने बताया है कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी में इतनी बारिश नहीं देखी और उन्होंने बताया कि बडियाल गांव तक पहुंचने वाली मरकज़ी सड़क पर पुल टूटने की वजह से गांव का राब्ता भी बाकी इलाके से कट गया था, जिसकी वजह से रेस्क्यू ऑपरेशन बर वक्त ना हो सका। सैयद अली रज़ा के मुताबिक कल शाम को 3 भैंसें भी सलाबी रेले में बह गईं, जिनका अभी तक कोई सुराख नहीं मिल सका। उन्होंने कहा है कि लोगों के घरों में 5 से 6 फुट तक पानी जमा हो गया, जिसकी वजह से लोग अपने घरों से निकल कर गाँव की ऊँची जगह पर मुंतकिल हो गए हैं। ज़िला इंतज़ामिया के एक अफसर के मुताबिक खानपुर से डोग टालियाँ रोड भी टूट गई, जबकि मुतअद्दिद देहात की सड़कें भी पानी से बुरी तरह मुतासिर हुई हैं। महकमा समाल डैम्स के एग्जीक्यूटिव इंजीनियर नईमुल हसन ने बताया है कि चकवाल में 14 जबकि तिलागंग में 10 छोटे डैम्स हैं जिनको अभी तक किसी किस्म का कोई ख़तरा नहीं है और तमाम डैम्स अपने ढांचे के मुताबिक ठीक चल रहे हैं। तवील खुश्क साली की वजह से चकवाल और तिलागंग के डैम्स में पानी डेड लेवल से भी नीचे चला गया था, ताहम हालिया बारिश की वजह से तमाम डैम्स इसी फीसद तक बढ़ चुके हैं। फिर उन्होंने बताया है कि कई छोटे डैम्स जो लोगों ने अपनी ज़मीनों में खुद से बनाए हुए थे वो टूटे हैं। इसके अलावा पाकिस्तान में महकमा मौसमियात के डायरेक्टर ने बताया है कि मानसून बारिशों का मौजूदा सिलसिला कल से ख़त्म हो रहा है और इसके बाद से चंद रोज़ तक बारिश का इम्कान नहीं था। हम 21 जुलाई से दोबारा इसी सिलसिला जो है वो पंजाब में दाखिल हो रहा है, जिसके बाद मानसून फिर एक्टिव हो जाएगा। उन्होंने कहा कि मौजूदा सिलसिला गैर मामूली इसलिए था क्योंकि इसमें मंडी, बहाउद्दीन, चकवाल और रावलपिंडी में तवील दौरानिए तक शदीद बारिश हुई। ख्याल रहे कि चकवाल में 400 से ज़्यादा मिलीमीटर बारिशों के बायस ये दावा भी किया जा रहा था कि शायद ऐसा क्लाउड बर्स्ट की वजह से हुआ है। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल बिलाल बिन अब्दुल हफीज़ ने सहाफ़ी को बताया है
کہ اس غیر معمولی بارش کی دو ممکنہ وجوہات ہو سکتی ہیں، یا تو کلاؤڈ برسٹ کی وجہ سے چکوال میں اتنی زیادہ بارش ہوئی، یا اب تک بارش برسنے والے ہواؤں کا سنگم جو اب تک کلر کہار کے قریب سمجھا جاتا تھا وہ چکوال شہر کی طرف منتقل ہوا۔ تاہم اس پر حتمی رائے محکمہ موسمیات کے سائنسدان ہی دے سکتے ہیں۔ اس پر محکمہ موسمیات کے ڈائریکٹر نے کہا کہ یہ بارشیں اس سال مونسون سیزن کی سب سے شدید بارشیں ضرور تھیں، تاہم چکوال میں ایسا کلاؤڈ برسٹ کی وجہ سے نہیں ہوا۔ انہوں نے کہا کہ مونسون کی بارشوں کا خاصہ یہی ہے کہ ان کے دوران کم دورانیے میں بہت زیادہ بارش ہو جاتی ہے، اور عموماً لوگ اسے کلاؤڈ برسٹ کا نام دیتے ہیں، لیکن ایسا نہیں تھا۔ چکوال اور منڈی بہاؤدین ان بارشوں کا مرکز ضرور تھا، لیکن یہ کلاؤڈ برسٹ نہیں تھا۔ اس کے علاوہ جو آج صبح سے ہی سوشل میڈیا پر نالا لئی میں پانی کی سطح کی صورتحال کے بارے سے جو ویڈیو سامنے آ رہی ہیں، اور اس ایک اہلکار کی جانب سے خودکار آلے سے سائرن میں جانے کی ویڈیو بھی منظر عام پر آئی ہیں، اور ایسے میں کچھ افراد کی جانب سے یہ دعویٰ بھی کیا گیا کیونکہ نالا لئی میں نصب پیشگی وارننگ سسٹم کی بیٹریاں چوری کر لی گئی تھیں، اس لیے اہلکاروں کو اس طرح سائرن بجانے پڑ رہے ہیں۔ تاہم ضلعی انتظامیہ کے اہلکار نے بتایا ہے کہ گزشتہ برس نالا لئی سے جو پیشگی وارننگ سسٹم کی بیٹریاں چوری ہوئی تھیں انہیں تبدیل کر دیا گیا تھا، جس کے بعد سے یہ نظام مکمل طور پر فعال ہے۔ انہوں نے بتایا کہ اس نظام کا سائرن سے کوئی تعلق نہیں ہوتا، بلکہ یہ ہمیں سیلابی صورتحال سے پہلے خبردار کر دیتا ہے۔ ضلع انتظامیہ کے ایک اہلکار نے بتایا ہے کہ عام حالات میں بھی پہلے سائرن بجائے جاتے تھے، اور پھر جب پانی ایک سطح سے زیادہ بلند ہو جائے تو مساجد میں اعلانات بھی کیے جاتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے گوال منڈی میں پانی 20 فٹ سے بلند ہونے پر مساجد میں اعلان کروائے اور لوگوں سے نقل مکانی کا کہا، تو اکثر افراد نے انکار کیا اور کہا کہ وہ یہاں 40 سال سے قیام پذیر ہیں اور اس لیے یہ جگہ نہیں چھوڑ سکتے۔ انہوں نے بتایا کہ بارش تھمنے کے بعد اب صورتحال کنٹرول میں ہے۔ یہ معلوماتی ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے تو جلدی سے جلدی لائک، شیئر اور کمنٹس کر دیا کریں، اور جس بھائی نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے جلدی چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ لیٹسٹ ویڈیو آپ تک پہنچتے رہے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔